मैं सिर्फ डेवर पर लटका हुआ सिलेंडर नहीं हूँ। आग लगे तो मुझे याद करो। सही वक्त पर इस्तेमाल करोगे तो मैं तबाही आग को शुरू होने से पहले ही रोक दूंगा। मैं बेवजह नहीं चिल्लाता। जब मैं चीखता हूँ तो उसके पीछे कोई बड़ी वजह होती है। एक बार इग्नोर किया तो शायद दूसरी वार्निंग का मौका ही न मिले। जैसे ही धुआं दिखे मुझे तुरंत पुल करो। सोचने में समय बर्बाद मत करो। मैं शौक के लिए शोर नहीं मचाता। मुझे गर्मी से फर्क पड़ता है, धुएं या भाप से नहीं। मैं बेवजह भिगोता नहीं हूँ। मैं तभी काम करता हूँ जब आग असली होती